नाथ पुरा
सुन बावरे बावरे सुन बावरे जो आया किस जाना जो आया तिस जाना जो आया तिस जाना सुन बावरे सुन बावरे निचल हब वैसी सुन परदेसी निचल हब वैसी सुन परदेसी सत संग मिल रही है संत संग मिल रही है सुन परदेसी संत संग मिल रही है हर पाइए भागी सुन बैरागी हर पाइए भागी सुन बैरागी चरण प्रभु कह रही है चरण प्रभु कह रही है चरण के प्रभु कह रही है सुन बावरे बावरे सुन बावरे जो आया जाना जो आया तिस जाना सुन बावरे बावरे सुन बावरे मन बीजे शंक ना कीजे मन बीजे शंक ना गुरुमुख ताज बहुमाना
सुख ताजे बहुमाना। नानक दीन भगत अवतारण नानक दीन भगत अवतारण तेरे क्या गुण आँख बखाना। तेरे क्या गुण आँख बखाना। तेरे क्या गुण आँख बखाना। सुन बाबरे बाबरे बावरे जो आया तिस जाना। जो आया तिस जाना। जो आया तिस जाना। बावरे सेव नाथ पराना। सुन बावरे सेव नाथ पराना। सुन बावरे सुन बावरे सेव नाथ पराना। सेव ठाकुर नाथ पराना। सुन बावरे निह कूड़ा लाया। जो आया तिस जाना। निह कूड़ा लाया बिरख की छाया। सो रंग लावे न्यो कूड़ा लायो बिरख की छाया। सो रंग लावे ओ बिनसे न्यो कूड़ा लायो ओ बिनसे। ओ मन पछतावे जो दिशे नेचल हब वैसी।
योधिश सोचालनहार योधिश सो सगल विनाश सुन परदेशी योधिश सो चालनहार लपट रहो तें अंध अंधार बटाओ सो जो लावे ने हो नेहो कूड़ा लाए बटाओ सो जो लावे ने हो ताके हाथ ना आवे के हो नेहो कूड़ा लाए ओए परदेशिया ओए परदेशिया हाँ सुन उपदेशिया हाँ जास्यो राज रहे हाँ सबको ताज गए हाँ सबको ताज गए हाँ सुपना जो पे हाँ ओए परदेसिया दोए दीवे चौदे हट नाले दोए दीवे चौदे हट नाले जेते जी जो दिशे जेते जी ते वन जा रे वणज करना है कुछ खरीदो फरोख्त ले बाजार विच आए ते बाजार दी परिभाषा की है दिन दिन ਸ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਵੇਖੋ ਦਿਨੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੜੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਣਜਾਰੇ ਜੋ ਆਏ ਬੜੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਸਜਾ ਸਜਾ ਬਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦਿਨੇ ਸਟੋਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲਾਈਟਾਂ ਆਨ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਸ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਜਾ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਸੁਣ ਸੁਣ ਨਾ ਕੋਈ ਰੌਣਕ ਨਾ ਕੋਈ ਗਾਹਕ ਨਾ ਕੋਈ ਖਰੀਦਣ ਵਾਲਾ ਨਾ ਕੋਈ ਫਰੋਖਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਲਾਈਟਾਂ ਵੀ ਆਫ ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਣਜਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਦਿਨ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਣਾ ਦਿਨ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜੋ ਦਿਨ ਆਵੇ ਜੋ ਦਿਨ ਆਵੇ ਸੋ ਦਿਨ ਜਾਈ दिन से चढ़े चढ़ते ते चढ़ते सूरज नु सलामां भी होंदियां ने
ਚੜ੍ਹਦੇ ਸੂਰਜ ਦੀਆਂ ਰੌਣਕੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਵੀ ਨੇ, ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕਾਂ ਨੇ। ਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦਿਨ ਸਿਚੜੇ ਪਰ ਭਲਿਆ ਕਿਤੇ ਇਹ ਖਿਆਲ ਨਾ ਕਰੀ ਵੀ ਇਹ ਚੜਿਆ ਹੋਇਆ ਦਿਨ ਦਿਨੀ ਰਹੇਗਾ, ਇਹਨੇ ਆਥਣ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਮ ਪੈਣੀ ਦਿਨ ਸਿਚੜੇ ਫਿਰ ਆਥੂਵੇ। ਫਿਰ ਆਇਆ ਸੀ ਦਿਨ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਣਜਾਰੇ ਵਪਾਰੀ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਸੌਦਾ ਖਰੀਦਣ ਲਈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਬੜੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ। ਇਸੇ ਲਈ ਸੰਸਾਰ ਚੰਗਾ ਚਹਿਲ ਪਹਿਲ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦਾ। ਇੱਥੇ ਵਣਜਾਰੇ ਵਪਾਰੀ ਆਏ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਿੰਦੀ ਸ਼ਾਮ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੰਜਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੋਏ ਦੀਵੇ ਚੌਦੇ ਹੱਟ ਨਾਲੇ ਜੇਤੇ ਜੀ ਤੇਤੇ ਵਣਜਾਰੇ। ਹਾਂ, ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਹੱਟ ਹੋਆ ਵਪਾਰ, ਹੱਟੀਆਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈਆਂ, ਵਪਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਰੌਣਕਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਪਰ ਜੋ ਦੀਸੈ ਸੋ ਚਾਲਣ ਹਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵਪਾਰੀ ਆਇਆ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਸਣਾ। ਬਾਜ਼ਾਰ ਕੋਈ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ। ਸਿਆਣੇ ਲੋਕ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਟਿਕਾਊ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਵੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੰਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਇੱਕ ਐਸਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਕੁਝ ਖਰੀਦਣ ਕੁਝ ਵੇਚਣ ਲਈ ਆਇਆ, ਪ੍ਰਾਣ ਵੇਚਣੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਪਰ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਆਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ, ਸੁਣ ਬਾਵਰੇ ਜੋ ਆਇਆ ਤਿਸ ਜਾਣਾ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਤੁੱਕ ਹੈ, ਸੁਣ ਬਾਵਰੇ ਸੇਵ ਨਾ ਸੇਵ ਠਾਕਰ ਨਾਥ ਪੁਰਾਣਾ। ਉਸ ਠਾਕਰ ਦੀ ਚੇਤੇ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦਾ ਨਾਥ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸਵਾਸ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਮਾਲਕ ਹੈ। ਸਵਾਸ ਨਾਥ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ, ਆਪ ਨਾਥ, ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਂਕੇ। ਉਹ ਇੱਕ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਠਾਕਰ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦਾ ਨਾਥ ਹੈ, ਮਾਲਕ ਹੈ। ਜਦ ਜਿੰਨੇ ਪ੍ਰਾਣ ਦਿੱਤੇ ਸਨ ਉਹਨੇ ਭੋਗ ਲਿਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰਾਣ ਖਿੱਚ ਲਏ ਉਸ ਦਿਨ ਤੂੰ ਟਿਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸੇਵ ਠਾਕਰ ਨਾਥ ਪ੍ਰਾਣ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਪ੍ਰਾਣ ਖਿੱਚ ਲਏ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਜੋ ਆਇਆ ਤਿਸ ਜਾਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਇਆ ਹੈ ਉਹਨੇ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਸੰਸਾਰ ਅੰਦਰ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਸੰਸਾਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਖੇਡ, ਐਸਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਬਣਾਇਆ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵੀਨਤਾ ਆਈ ਰਹੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਚਲਾ ਜਾਏ ਨਾ ਜੇ ਭਲਾ, ਦਰਖਤਾਂ ਨਾਲੋਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਫਲ ਟੁੱਟਣ ਨਾ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਲੱਗਣ ਕਿਵੇਂ, ਨਵੇਂ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਤਾਂ ਬਣਨੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਦੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਬਣਨੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਟੁੱਟਣਗੇ ਤਾਂ। ਇਸੇ ਲਈ ਸੰਸਾਰ ਅੰਦਰ ਜੀਵ ਆ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ ਕੇ ਤੁਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੀ ਕੀ ਹੈ, ਕਦੀ 365 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਨਵਾਂ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਪੁਰਾਣਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸੀ 31 ਦਸੰਬਰ ਹੀ ਅੱਜ ਹੈ। ਕਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਨਵਾਂ ਆਖਿਆ ਸੀ, ਨਵਾਂ ਆਖਿਆ ਸੀ, ਇਹਦੀ ਆਓ ਭਗਤ ਲਈ, ਇਹਦੀ ਆਮਦ ਲਈ ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉਡੀਕ ਕੀਤੀ ਸੀ।
ते इन्हें भी राज कीता पूरा साल 365 दिन राज। किसे मनुख दा, किसे संसारिक मनुख दा एक काम भी ऐसा नहीं होया जिंदे नाले शामिल ना होया हो। तारीख लिखी गई, शामिल होया, पर केड़ी अजीब गल है। आज दे दिहाड़े ये पुराना हो गया, इन्दे जान दा कोई दिन सोग नहीं मना रहा, नवें दे आउन दी खुशी बना रहा, उड़ीक कर रहा। केड़ी अजीब गल है, सारा साल जिसने राज कीता उन्दे जान दा सोग ही कोई नहीं। दुनिया जांदे नूं नहीं पूजदी, आउंदे नहीं पूजदी। जदों कोई जीव आउंदा उदों लड्डू वंडे जांदे ने, जदों कोई आउंदा है उदों बधाइयां दित्तियां जांदियां ने। हुण वी तुसीं देखियो कल नूं लोग बधाइयां दे, अज रात तो ही बधाइयां देणगे। पर कदी एक साल पहलां इह वी नवां बन के आया सी, नवा बन के आया सी। गुरु ने बाणी विच आखिया भलिया, अज भी तू उड़ीक पुराना, जिन्ने तेनू एक साल पूरा तेरा साथ निभाया उन्दे जान दा तेनू कोई दुख नहीं, नवे दी फिर उड़ीक कर। जे तेनू नवा ही चंगा लगता है ते जेड़ा नवा आना उन्हें फिर पुराना हो जाना है। ये थोड़ा उन्हें नवा ही रहना है, तो फिर तू उन्दे नाल जोड़ जेड़ा हमेशा नवा रहे। लो मसला तो आ है, जे पिछला पुराना हो गया है जा रहा है तेनू कोई सोग नहीं, नवे आउन दी इंतजार है, जिवें पिछले साल भी सी ऐतक भी है। क्यों? क्योंकि नवा तेनू नवा चंगा लगता है। ते जे तेरा नवें नाल ही संबंध है तां फिर सोचना पएगा, फिर तू ओ सोच जिहड़ा हमेशा नवा रहे तो पुराना हो जाना है, जिहड़ा होना होना उहने भी पुराना हो जाना है। जी फिर मैनू दसो जिहड़ा हमेशा नवा रहे। गुरबाणी जवाब दिंदी कहिंदी है, साहिब मेरा नित नवा, साहिब मेरा नित नवा, सच परमेश्वर, सच परमेश्वर नित नवा। जियो डरत है अपना, कैसो करी पुकार, दुख विसारन सेविया, सदा सदा दातार, साहिब मेरा नीत नवा। ये रोज नवा है, कभी पुराना हुंदा ही नहीं। सच पुराना होवे ना ही, हमेशा वो बदलता भी नहीं। इंदा तो 365 बाद दिन बाद साल नाम ही बदल जाना है, उनका नाम भी ओही रहना है, तो जुगा तो ओही है। गुरु साहब बाणी, सतगुरु बाणी विच कहंदे ने तू जुग जुग एको, बदलिया ही कोई नहीं। ये साल बदल जाना है, हर साल बदलता है, तू जुग जुग एको, सदा सदा तू एको जी, तू नेचल करता सोई। गुरबाणी कहंदे ने सोई सोई सदा सच साहिब, साचा साची दाई है भी होसी, जाए ना जासी। आता जा रहा है, किन्ने घंटे बाकी ने, चला जाना है इन्हें, वो जानता ही नहीं। बाणी हर गल सेध दिंदी, कहंदे ने है भी होसी, जाए ना जासी।
आवे न जावे संगे समावे। मैनू याद आया हाड़ी की बहुत बड़ी पहला 15-16 साल पुरानी गल है। मिसेज भी थे, मैं भी, असी फिजिकली थेरेपी एक होंगी है टोहाने के कोल, एक आश्रम है इंडिया च, पानीपत तो टोहाने जाओ, टोहाने में एक आश्रम है किसे साधु का, उत्थे फिजिकल थेरेपी का उन्होंने बड़ा वड्डा साधन बनाया हुआ है। असीं भी बुकिंग कराई उन्होंने दिन अंदर, शरीरक तौर पर लोड़ महसूस की भी जो भला कोई मेरी स्पैन की उन्होंने दिन अंदर दर्द शुरू सी। बुकिंग कराई दो हफ्ते वास्ते, उत्थे गए, इंतजाम सोहना सी। खैर जी मैं अर्ज कर रहा, एक दिन उन्होंने मैं वेख्या भी ये धार्मिक जहा व्यक्ति है पहरावे तो या कुछ। एक दिन असी शाम थेरेपी करा के ते बाहर निकले, अपने जड़ा रूम मिलया होया सी, असी उस रूम जाने वास्ते ते कुछ लोग अगे ग्रुप बन के खड़े सन मेन गेट दे के। उन्हां विच्चों एक सज्जन मेरे को आया, मेरी हड बीती है, मेरे को आया ते कहन लगा भाई साहब रुको, हमारे गुरु जी आ रहे हैं। उस साधु कितने आ रहा सी उत्थे ज्योतिष वास्ते, भाई साहब रुको हमारे गुरु जी आ रहे हैं, दर्शन कर जाओ। ये भी रुक जाए इत्थे, मेरे को रुरिया ना गया, मैं हस पिया ते मैं आख्या भाई साहब करा कि हमारे गुरु जी कभी जाते ही नहीं है। मेरी आदत पाई, मैं आख्या मेरे सतगुरु ने बाणी विच आखे कहंदे ने सतगुरु मेरा सदा सदा, मेरी गुरु गुरबाणी अगवाई दे रही, सतगुरु मेरा सदा सदा ना आवे ना जाए, जेड़ा जाएगा वो ही आएगा ते जेड़ा आएगा वो जाएगा। जो भी ससगल बना से सुन बावरे, जो आया तिस जाना, केडी केडी गल है। मैं आख्या जी मैं करा कि मैनू सुभा मैनू अपने गुरु ते, क्योंकि मेरा गुरु कदी जांदा ही नहीं ते ना वो कितों आउंदा है, कोल ही रहिंदा है। गुरु मेरे संग सदा है नाले, हुण मेरे गुरु ने मैनू सुभा बना दिता है कि मैं कितने जाने ही नहीं, तेरे नाल ही रहना है। वो जांदा नहीं आउंदा नहीं, इसलिए मैनू किसे गुरु की उड़ीक नहीं करनी पैंदी। तुसी उड़ीको बड़ी खुशी नाल, मेरा गुरु मेरे नाल है, मैनू उड़ीकन की लोड़ नहीं। मैं इन्ना कह के हाथ जोड़ के अपने रूम नू, असी दोनों इकट्ठे अपने रूम चले गए। तो मेरा कहने तो भाव है सतगुरु की अगवाई कैसी है। गुरु आख रहे ने कहिंदे ने भलिया जे तैनू आउण वाले की खुशी हुंदी है तो फिर वो वेख जिहड़ा हमेशा आया होया आया ही रवे जाए ही ना। इहो जे गुरु नू, इहो जे रब की उपासना कर, इहो जे रब नाल, इहो जे प्रभु नाल संबंध पैदा कर जिहड़ा हमेशा नवा रवे। तैनू बार बार 365 दिन बाद जे इसे लई सतगुरु ने बाणी अंदर जिथे 12 माह का उचारण किया ना, उत्थे 12 माह की आखिरी तुक पढ़ो, एक फैसला दे दिता। कहन लगे महादिस मूरत भले, कहते ने कोई महीना कोई दिन कोई मूरत कोई पाल
निश्चित न कर तेन वखरे निश्चित करन दी लोड़ ता तां पवे जे तू आखे भी उसे पल ते उसे मुहूर्त विच ही तेन प्रभु मिलना है। ते जे हर मुहूर्त हर पल ओंदे आउन दा साधन तेन मिलन दा साधन है ते फिर तू किसे मुहूर्त पल महीने नू वखरा निश्चित न कर। कहन लगे महादिवस मुहूर्त भले जांको नदर करे नानक अंगे दर्श दान कृपा करो हरे। मैनू किसे वक्रे दिन दी लोड़ नहीं, हर पल जदों मैं तेरे नाल जुड़ा तू मैनू अपनी गुलवकड़ी च लै, मेरे वास्ते तू नवाई। असी कोई दिन भी निश्चित करने आ ते गुरमत अनुसार कोई दिन भी निश्चित करे ना, इसलिए उन्दे मिलाप लई करी, किसे दिन नू ना मनाई, दिन बनान वाले नू मनाई, जिन्हें दिन करके कीती रात खसम विसारे ते कबजात। इसलिए जे कोई दिन भी मनाए तो दिन ना मनाई, दिन नू पैदा करन वाला बनाई, जिन्हें दिन बनाया है। एहो गल सतगुरु ने बाणी विचार समझाई, कहन लगे जदों तू दिन मनाएगा, जदों तू कोई मनुख नू मनाएगा तां इयों होवेगा जिवें कूड़ा रिश्ता कर रहे हैं, वो दिन ने भी चला जाना है, उत्थे भी शाम पैनी है, दिन चढ़े फिर रात होवे, उस दिन ने भी चला जाना है ते उस मनुख ने भी चला जाना है। क्योंकि संसार दी हर एक चीज जेड़ी मेरे मालिक ने बनाई है ना, वह जान वाली बनाई है। इसलिए आख दिता सोई सोई सदा सच साहिब, साचा साची नाई है भी हो सी, जाए ना जासी वो नहीं जाएगा, कौन रचना जिन रचाई, जिन्हें ये जान वाली रचना बना दिती, जग झूठे को साच जान के ये तेरी अवस्था बन गई। गुरु ने एहो गल आखी, कहन लगे सुन बावे सुन बावे सुन बावे जो आया तिस जाना, जो आया तिस जाना, जो आया तिस जाना, सुन बावरे सेव ठाकर नाथ परान, सुन बावरे सेव ठाकर नाथ परान, सेव ठाकर नाथ परान, सेव ठाकर नाथ परान, सुन बावरे बावे जो आया।
संग सदा है नाल। सतगुरु मेरा सदा सदा ना आवे ना जाए, ओ अविनाशी पुरख है, सब में रहा समाए। इसलिए सिख कोई दिहाड़ा भी निश्चित करता है तद भी, ते ना दिहाड़ा निश्चित करे तद भी गुरु नाल परमेश्वर नाल ओ अविनाशी राया नाल जुड़दा है, जिहड़ा आंदा जांदा नहीं। गुरु ने आख्या आवे ना जावे संगे समावे, अस्थे आवे ना जावे संगे समावे, पूर्ण जंग का काम है, एको सहाई आराम है। शब्द है जिस दे आरंभ है, वैदो न भाई भैनो न भाई, एको सहाई राम है। कीता जिस होवे पापा मल तो इसो सिमरो प्रधान है। इसलिए ए गुरु दी बख्शिश होई सिख नू, जे संभाल लए ते हमेशा इंदे वास्ते नित नवा है, पुराने नाल नहीं जुड़ता। इन्हां शब्दां नाल खिमा दा जा चिका, फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।